जब आप एयरप्लेन में सफर करते हैं तो एयरलाइन आपकी हर फैसिलिटीज का ध्यान रखती है। अगर आप नॉनवेज खाना चाहते हैं तो नॉनवेज, और अगर वेज खाना चाहते हैं तो वेज खाना आपको प्रोवाइड कराया जाता है। दरअसल ये तो आपने सोचा ही होगा कि एयरप्लेन में खाने का टेस्ट कुछ अलग सा होता है। कुछ लोग तो इसके लिए एयरलाइंस को ही जिम्मेदार ठहराते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग एयरप्लेन का खाना नीचे धरती पर खाए जाने वाले खाने से काफी अलग होता है, क्योंकि प्लेन में खाने का टेस्ट बैकग्राउंड नॉइज, प्रेशराइज्ड केबिन और ड्राई एयर की वजह से बदल जाता है। इसलिए जब हम प्लेन में सफर करते हैं तो मीठे और नमकीन का टेस्ट करीब 30% तक बदल जाता है। इसी वजह से हमारी स्मेलिंग पावर कम हो जाती है और टेस्ट बड्स अच्छे से काम नहीं करते। इससे टेस्टी खाना भी टेस्टी नहीं लगता।